البارئ الأنبياء والمرسلين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولا سيما بقية الله أرواحنا لتراب مقدمه الفداء واللعنة الأبدية على أعدائهم أعداء الله أجمعين أما بعد فقد قال مولانا جعفر بن محمد الصادق عليهما الصلاة والسلام من زارنا في مماتنا فكأنما زارنا في حياتنا صلى الله امام جعفر صادق علیہ السلام کی زبان مبارک سے نکلا ہوا یہ ایک فقرہ ہے جس میں معانی کا سمندر ہے۔ فرمایا جس نے بھی ہماری شہادت کے بعد ہماری زیارت کی گویا اس نے ہماری زندگی میں ہماری زیارت کی۔ اس جملے سے یہ لگ رہا ہے کہ معصوم کی شہادت سے پہلے اور شہادت کے بعد کوئی فرق نہیں ہوتا، جیسا وہ اپنی زندگی میں ہوتے ہیں ایسے ہی اپنی شہادت کے بعد بھی ہوتے ہیں۔ اور اس کی دلیل وہ اذن ورود ہے کہ جو ہم معصوم کے حرم کے دروازے پر کھڑے ہو کر پڑھتے ہیں، اللہم انی وقفت علی باب من ابواب وجود نبی کی، پروردگار میں تیرے نبی کے دروازے پہ کھڑا ہوں۔ در حقیقت یہ مثلا امام حسین کا حرم ہے کہ بعض لوگ ابھی حرمین کی زیارت کے لیے گئے ہیں اور ہم انشاءاللہ کل حرمین کی زیارت پڑھیں گے، یا مثلاً امام رضا کا حرم ہوں، مگر ظاہر یہ کہتا ہے کہ میں نبی کے دروازے پہ کھڑا ہوں، چونکہ جو ان کا دروازہ ہے وہی نبی کا دروازہ ہے، ان دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ اور اس کے بعد پھر ظاہر کہتا ہے سارے جملے کہتے ہوئے کہ وَقَدْ مَنَعَتَ النَّاسَ أَن يَدْخُلُوا إِلَّا بِإِذْنِهِ، کیونکہ جب بھی آپ کسی جگہ پر جاتے ہیں تو آپ پہلے اجازت دیتے ہیں کہ میں آپ کے گھر میں داخل ہو سکتا ہوں یا نہیں۔ امام کے حرم میں داخل ہونے سے پہلے اذن ورود چاہیے کہ مولا کی اجازت ہے یا نہیں، تو پھر ظاہر اجازت دیتا ہے کہ میں یہاں کھڑا ہوں، مولا اجازت ہے یا نہیں۔ معصومین نے سکھایا کہ اجازت کیسے لینا ہے، انہوں نے جگہ جگہ ہماری دستگیری کی، تم اجازت بھی نہیں لے پاؤ گے اگر ہم نہ سکھا دیں۔ وَقَدْ مَنَعْتَ النَّاسَ أَن يَدْخُلُوا إِلَّا بِإِذْنِهِ، کہ پروردگار نے خود منع کیا ہے کہ ہم بغیر اجازت ان کے گھر میں نہیں جا سکتے۔ اور پھر اس کے بعد قرآن مجید کی آیت ہے لَا تَدْخُلُوا بُيُوتَ النَّبِي، پروردگار نے فرمایا ہے کہ نبی کے گھر میں داخل نہ ہو جانا، الا ان یؤذن لکم، مگر یہ کہ تمہیں اجازت دے دی جائے۔ اور اس کے بعد ظاہر کہتا ہے محمد و آل محمد صلوات،
इन जुमलों के लिए जहमत दी थी कि इनकी ज़िंदगी में और ज़िंदगी के बाद कोई फ़र्क नहीं होता। खुद ज़ाहिर कहता है, इस बात की निशानदही करता है, यरौना मकामी, परवरदिगार मेरा अकीदा ये है कि ये मुझे देख रहे हैं। व यरुद्दूना सलामी, मैं सलाम कर रहा हूँ तो मेरी सलाम का जवाब दे रहे हैं। जवाब वो देता है जो जिंदा होता है, मुर्दा जवाब नहीं देते। देख रहे हैं, आपको मालूम है, मैं एक जगह तक जाना चाहता हूँ इस रिवायत के जरिए से। हमने इजाजत तो ले ली, अब मालूम कैसे हो कि इजाजत मिली या नहीं, कोई तरीका है या नहीं है। हुसैन इब्न अली ने करबला ऐसी सजाई है कि सिवाय फतह हुसैनी के कुछ नसीब होने वाला नहीं है। इस तरह से करबला सजाई है, ये आप जाकर मकातिल का मुताला करें। और मैं बार बार इस बात पर जोर देता हूँ कि इस जाविये से मकातिल पढ़ने चाहिए। खैमे कैसे लगाए गए हैं, करबला कैसे सजाई गई है, असाब कहाँ खड़े होंगे, अंसार कहाँ खड़े होंगे, मेहमाना किसके पास है, मैसरा किसके पास है, कल्ब लश्कर किसके पास है, असाब का अलमदार कौन है, फौज का अलमदार कौन है, वगैरह वगैरह। ये सारी बातें जो मकातिल में है मगर निकालनी पड़ेंगे। मसला ये नहीं है कि सभी यहाँ के मारे गए और वहाँ के जिंदा रहे, क्योंकि मरने किसी भी जन का कानून, मरने और जीने से जीने और जीतने और हारने का फैसला नहीं होता। कहीं का भी कानून ये नहीं है कि अगर कोई मर गया तो वो हार गया, बल्कि कानून ये है कि मरने के बाद भी अगर इसका मकसद बचा है तो ये कामयाब है, और जीने के बाद भी अगर उसका मकसद नहीं बचा तो वो नाकाम है। हुसैन खुद तो कत्ल हो गए, मकसद क्या था हुसैन का, तवज्जो चाहता हूं। आया हुसैन का मकसद ये था कि जिंदा रह जाए, क्या हुसैन का मकसद ये था कि सामने वालों को कत्ल कर दिया जाए? नहीं, हुसैन मदीने से निकलते वक्त ऐलान करके गए हैं, मन काना बादल मुहजतहु फीना फल यरहल माना, जो भी हमारे राह में खून जिगर बहा सकता है वो चले हमारे साथ। तो हुसैन पहले ही दिन से ऐलान करके गए कि मैं जिंदा रहने वाला नहीं हूं, मैं शहीद हो जाऊंगा। तो हुसैन का मकसद जिंदा रहना तो नहीं था, फिर मकसद क्या था, तवज्जो चाहता हूं, मकसद क्या था? हुसैन का मकसद ये था कि नाना का दीन बच जाए। अब अगर हुसैन की शहादत से नाना का दीन बच रहा है तो हुसैन जीत गए। इसीलिए कूफे के दरबार में जब इब्ने ज़ियाद ने पूछा है, सैयद सज्जाद बताओ कौन जीता, तो इमाम ने फरमाया रुक जाओ, अभी अजान होने दो, अगर अजानों की आवाजें आए तो समझ लेना हम जीत गए, वरना तू जीता। जुमला कहने दे, ये अजानें नहीं हो रही, ऐलान हो रहा है कि हुसैन जीत गए, यजीद हार गया। हुसैन जीते हैं, यजीद हारा है। और हमारे पास यार भाई बेहतरीन मौका है कि दुनिया को पहचानवाएं कि हुसैन कौन है। बस मैं ज्यादा आज गुफ्तगू को नहीं कर पाऊंगा, साहिब खाना से माजरा चाहता हूं, अगली जगह वादा दिया हुआ है अजीज आने ग्रामी। जब इमाम का जहूर होगा, इमाम कुछ तरीकों से अपने आप को पहचानवाएंगे, उनमें से कुछ जुमले ही होंगे कि अला या अहलल आलम, आपने सुना होगा, एक तरफ इशारा करना चाहता हूं, अला या अहलल आलम इन्ना जद्दियन हुसैन कतलूहु अच्छान, ऐ लोगों सुनो, मेरे जद हुसैन प्यासे कत्ल कर दिए गए। और इसके बाद कुछ जुमले और हैं जो इसी तरह के जुमले हैं। अब ये भी एक मौजू है, मैं इशारा कर चुका हूँ मगर तफसील के साथ कहीं भी नहीं पढ़ पाया, कि इमाम महदी और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में कुछ मुमासलत है। मसलन जब इमाम का ज़ुहूर होगा तो इमाम महदी अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन के लहजे में बात करेंगे, ये क्यों है? युश्बिहु सौतल हुसैन, इमाम की आवाज़ इमाम हुसैन से मिलती होगी, मिलती जुलती और इस तरह की और भी चीज़ें हैं। बहरहाल तो सवाल यह है कि इमाम आने के बाद अपने आप को इमाम हुसैन के जरिए से क्यों पहचानवाएंगे? क्या हम ये नहीं कह सकते कि नऊज़ु बिल्लाह कोई इमाम महदी की अपनी शनाख्त नहीं है? हर दीन हर मजहब महदवियत का पाए, हर दीन हर मजहब इमाम महदी की अपनी शनाख्त है, मगर उसके बावजूद जब आएंगे तो अपने आप को इमाम हुसैन से पहचानवाएंगे। इमाम हुसैन के जरिए से क्यों पहचानवा रहे हैं? मौला आप अपना नाम लीजिए ना, कहिए मैं बकियतुल्लाह हूँ, मैं महदी हूँ, मैं इमाम जमान हूँ।
मगर आने के बाद फरमाएंगे कि मेरे जद को प्यासा पतले किया गया, यानी अपने आप को इमाम हुसैन से पहचानवा रहे हैं। क्यों? आपको मालूम है ये मंतिक में, फॉर्मल लॉजिक में ये बातें बयान की जाती हैं। जब भी किसी चीज़ को पहचानवाया जाता है, दो चीज़ें होती हैं ना, एक चीज़ वो होती है जो पहचानवा रही है, एक चीज़ वो है कि जिसे पहचानवाया जा रहा है। मंतिक ये कहती है जो चीज़ पहचानवा रही है उसे जिससे पहचानवाया जा रहा है उससे ज्यादा मशहूर होना चाहिए। मिसाल से बात वादे हो जाएगी। आपका घर कहाँ है? चचा के घर के सामने। आपके चचा का घर कहाँ है? मेरे घर के सामने। आप दोनों का घर कहाँ है? आमने सामने। आप आएंगे घर तक पहुंच जाएंगे का नहीं? किसी ऐसी इमारत का पता दीजिए जो आपके घर से ज्यादा मशहूर हो, तो चाहता हूं ताकि हम उसके जरिए से आपके घर तक पहुंचें। अब समझ में आया? जब इमाम का जुहूर होगा तो इमाम अपने आप को इमाम हुसैन के जरिए से पहचानवाएंगे। इसका मतलब यह है कि जब इमाम का जुहूर होगा तो इमाम हुसैन इमाम मेहदी से ज्यादा मशहूर होंगे। नतीजा ये निकलता है कि अगर जुहूर करीब करना है तो हुसैन हुसैन करना होगा। दुनिया जितना लफ्ज़े हुसैन से आशना हो जाएगी उतना ही जरूर करीब से करीब होता रहेगा। अरबईन वो मौका है कि हम इमाम हुसैन को पहचानवा सकते हैं। इमाम हुसैन का दस्तरखान बिछा हुआ है, हम सुन रहे हैं ना, लगातार सुनते जा रहे हैं, सपने आ रहे हैं। दस्तरखान हुसैन एक बिछा हुआ है बगैर किसी रंग को नस्ल के, बस वक्त तमाम हो रहा है, बगैर किसी रंग वो नस्ल के सब इस काफिले हुसैनी में शामिल होते जा रहे हैं। एक जुमला अर्ज करूं, हुसैन इब्ने अली ने अपने काफिले में इतनी वुसअत रखी थी कि जो चाहे इस काफिले में शामिल हो जाए। रखा था या नहीं? अभी अर्ज करता हूं, भी आपके सामने मिसालें देता हूं। जो चाहे, जिसके सीने में भी दिल धड़क रहा है, जो भी हयात चाहता है, जो भी शुऊर चाहता है, बगैर किसी रंग वो नस्ल के काफिले हुसैनी में शामिल हो गए। हुसैन ने इस काफिले में तीन मिसालें रखी हैं। अजीब है, मैं एक तरफ जाना चाह रहा था, मुझे नहीं लगता कि जा पाऊंगा या नहीं। हुसैन ने अपने काफिले में तीन मिसालें रखी हैं। वहबे कल्बी को अपने काफिले में शामिल किया, गैर दीन। कौन है वहबे कल्बी? मसीही है। जुहैर इब्ने कैन उस्मानी को अपने काफिले में शामिल किया। जुहैर इब्ने कैन कौन है? गैर मजहब से ताल्लुक रखते हैं, उस्मानी मजहब। उस्मानी मजहब कौन है? कूफे के रहने वाले वो लोग, जाकर तारीफ देख लीजिएगा, इशारा कर रहा हूँ, इंशाल्लाह समझ भी जाएंगे आप एक जुमले में। कूफे में रहने वाले वो लोग के जो अमीरुल मोमिनीन इमाम अली अलैहिस्सलाम को कत्ले खलीफे सालिस का जिम्मेदार समझते, जुहैर को अपने काफिले में शामिल किया। गैर मसलक को अपने काफिले में शामिल किया। कौन? हुर। वहबे कल्बी को शामिल किया, जुहैर इब्ने कैन को शामिल किया, हुर को शामिल किया, और आवाज दे रहे थे कि मेरे काफिले में इतनी वुसअत है कि जो चाहे अगर शुऊर रखता हो तो मेरे काफिले में शामिल हो जाए। अगर मेरे क्याम में इतनी वुसअत थी, खास तौर पर जवानों से कहना चाहता हूं, बुजुर्ग ताइफ करने ममनून, मेरे क्याम में इतनी वुसअत थी कि जो चाहे आ जाए, दाखिल हो जाए, शामिल हो जाए, तो मेरे फर्श अज़ा में भी इतनी वुसअत होनी चाहिए कि कोई भी किसी रंग और नस्ल का हो यहां आकर बैठे, पैगाम हुसैनी सुने। मगर हुसैन जिम्मेदारी दे रहे हैं कि अगर इस फर्श अज़ा को वुसअत दे दी गई और पैगाम पहुंचाने वाले ने वैसे ही पैगाम पहुंचाया कि जैसे हुसैन चाह रहे थे, तो आएगा उनका, जाएगा हुसैनी बनकर। अब बताइए ना कि इमाम बारगाहों को मस्जिदों से अलग क्यों किया गया? कोई वजह थी या नहीं? बुजुर्ग बुजुर्ग सब मालूम है।
ये रविश किसने कायम की? बुजुर्गों ने। क्या मस्जिद में मजलिस नहीं हो सकती थी? हो सकती थी। क्या मस्जिद में मातम नहीं हो सकता? हो सकता है। क्या मस्जिद में इमाम हुसैन का जिक्र नहीं हो सकता? हो सकता है। मगर मस्जिद अलग है, इमाम बारगाह अलग है, और मस्जिद के फौरन बराबर में इमाम बारगाह है। अजीब है, क्यों ये अलग किया गया इमाम बारगाह? वजह यह है कि मस्जिद में काफिर नहीं जा सकता, मगर इमाम बारगाह में काफिर भी आ सकता है। और हुसैन का पैगाम सिर्फ मोमिनों के लिए नहीं है, हुसैन का पैगाम सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं है, जो भी हुसैन का पैगाम सुनना चाहता है वह हुसैन का पैगाम सुनने के लिए आ जाए, चाहे परशियादा इमाम बारगाह में हो या नजफ से करबला तक हो। परशियादा बिछा हुआ है, हुसैन का तबरुक बांटा जा रहा है। ये तबरुक ही रविश क्यों रखी गई कि कुछ लोग खाने ही के बहाने आ जाए, इसी बहाने पैगाम हुसैनी सुन लें, क्योंकि पैगाम हुसैनी में इतनी चाशनी है कि अगर कोई जिंदा सुनेगा तो सुन लेगा और अमल करेगा, लेकिन मुर्दों को जितना सुनाइए कोई फायदा होने वाला नहीं है, बल्कि उनकी मुर्दगी में मजीद इजाफा होता रहेगा। मैं एक सवाल करता हूँ, यहीं पर बात तमाम कर रहा हूँ, और मैं दोबारा माजरा चाहता हूँ आपसे भी और ज़ाहिर साहिब खाना से भी कि दूसरा वादा खराब हो जाए। अब मुझे बताइए, इस्लाम से पहले अबू सुफियान तो मिला, अबू लहब भी मिला, अबू जहल भी मिला, मगर इस्लाम से पहले हुरमला नहीं मिला, है या नहीं? शिम्र नहीं मिला। जैसे ही पैगंबर ने इस्लाम का ऐलान किया, दीन का ऐलान किया, और इस्लाम फलने लगा, इस्लाम तरक्की करने लगा, नतीजे में हुरमला सामने आया। अजीब सी बात है या नहीं? नतीजे में शिम्र सामने आया। अब तो इनका शर कम होना चाहिए था, यही है ना, इस्लाम आने से पहले जो शर है वो खत्म या कम हो जाना चाहिए था, मगर इस्लाम आने से पहले अबू जहल तो मिला, हुरमला नहीं मिला। इस्लाम आने के बाद बजाय ये कि शर कम होता मजीद बढ़ गया, हुआ या नहीं हुआ? ऐसे ही हुआ। मसला इस्लाम का नहीं था, तवज्जो चाहता हूं, मसला उन दिलों में था या उन कानों में था कि जिनको इस्लाम का पैगाम सुनाया जा रहा था। मिसाल दूंगा, बात वाजे हो जाएगी, सुनी हुई मिसाल होगी, इशारा करूंगा वाजे हो जाएगा। बारिश हो रही हो, अगर बारिश जरखेज जमीन पर बरस जाए तो हरियाली करती है, यही बारिश अगर कचरे पर बरस जाए तो सिवाय बदबू के कुछ मिलने वाला नहीं है। इस्लाम अपना पैगाम दे रहा था, जिनमें बदलने की सलाहियत थी कोई मिकदाद बना, कोई अबूजर बना, कोई सलमान बना, और जिनमें सलाहियत नहीं थी वो कभी हुरमला बना, कभी शेमर बना, कभी उमर इब्ने साद बना। आप कहेंगे कैसी बात कर दी, कुरान मजीद कह रहा है यही बात, अजीब बात कि कुरान शिफा है, उस आयत में कुरान शिफा है, उसके फौरन बाद वमा यदीदु जालिमिन इल्ला खसारा, करिए सामान, कुरान शिफा है और यही कुरान जालिमों के लिए खसारा है। कुरान शिफा है या खसारा? कुरान कह रहा है ये शिफा भी है ये खसारा भी है। बात यही है, जो बदल सकता है उसके लिए शिफा है, लेकिन जिसमें बदलने की सलाहियत नहीं है उसमें खसारा ही खसारा है। ज़ियारत अरबईन, रोज़े अरबईन हुसैन की जीत का ऐलान है, ये ऐलान है कि हुसैन जीत गए यज़ीद हार गए, और बड़ी मेहनत करनी पड़ी है, कैसी कैसी कुर्बानियां देनी पड़ी है। मैं बहुत सारी बातें सोचना चाह रहा, बयान करना चाह रहा था, मगर नहीं कर सकता। ले यस्तंतजा इबाद अकम मिन जहाल व हैरत जलाना, क्यों कुर्बानी दी हुसैन ने? ताकि नजात दें,
और अजीब जुमले हैं, बदला मुंह हो जाता हूँ, मुंह जाता हूँ का माना करें हुसैन ने अपना खूने जिगर निसार किया था। मुंह जाता हूँ का माना खूने जिगर को कहते हैं, मुंह जाता हूँ हुसैन ने अपना खूने जिगर निसार किया है ताकि इन्हें नजात दें, चूंकि ये नजात की कश्ती हैं, नजात ये दे सकते हैं। आप जानते हैं समंदर में कुछ कश्तियां होती हैं, बात कश्तियां आम सी कश्तियां होती हैं, लेकिन उन्हीं कश्तियों में से एक और कश्ती होती है, उसे कहते हैं कश्ती नजात। ये कश्ती एक जगह रुकती नहीं है, तवज्जो चाहता हूं, बल्कि चलती रहती है, और जहां भी कोई डूब रहा हो उसे बचा लेती है। हुसैन कश्ती नजात हैं, एक जगह रुकते नहीं हैं, बचाते रहते हैं, कभी बहर को बचा लेते हैं, कभी जुहैर को बचा लेते हैं, कभी हुर को बचा लेते हैं, और आज भी हुसैन नजात दे रहे हैं, आज भी नजात दे रहे हैं। ये कश्ती नजात ता ज़ुहूर इमाम मेहदी नजात देते रहे। करबला, मैं तेरे वही जुमला कह दूं, करबला माजी का अफसाना नहीं है, आज भी करबला अपना असर दिखा, आज भी कश्ती नजात नजात दे रही है, अगर कोई नजात चाहे, अगर कोई डूब रहा हो डूबना चाहे तो कश्ती नजात पे नजात नहीं देगी, लेकिन अगर कोई हाथ बढ़ा दे तो कश्ती नजात नजात दे देगी। तुम हाथ बढ़ाओ हुसैन तुम्हें नजात देगा, हाथ तुमने बढ़ाना होगा। हुसैन जबरदस्ती किसी को बदलने नहीं आए, तय ये नहीं पाया कि जबरदस्ती मोजिज़ा करके बदलते हैं, तुम चाहोगे तो हम तुम्हें बदलेंगे, तुम चाहो फिर तुम्हें आने की जरूरत भी नहीं, हम तुम्हें जाकर ले आएंगे। सारे रास्ते हुसैन यही करते रहे, बस अब तमाम हो गए, सारे रास्ते यही करते रहे, और उसके बाद हुसैन बचाते बचाते, वाकया मैं कोई जरा बराबर मुबालक आ रही नहीं कर रहा, बचाते बचाते शहीद, और अपने बाद ये जिम्मेदारियां जैनब के सपोर्ट। जैनब ने कितने बेहतरीन तरीके से जिम्मेदारियां निभाई, मगर एक वक्त ये आया कि चार साल यतीमा भी साथ छोड़, उसके बाद शाम में तो सब मसला बदल गया। जैनब ने कातिल के घर में मक्तूल का मातम कराया, और फिर लोगों ने कहा कि यजीद अब तो हुसैन के बच्चे मरने लगे हैं, तू अब भी इन्हें कैद रखेगा। एक दिन इमाम सज्जाद को बुलाया और आवाज दी कि सैयद सज्जाद हमने आपको रिहा कर दिया। कई दिनों के बाद तौक उतारा गया, हथकड़ियां उतारी गई, बेड़ियां उतारी गई, और जब जैनब ने सैयद सज्जाद को आता देखा जैनब घबरा गई, और आकर सैयद सज्जाद ने जब ये जुमला कहा है कि फूफी रिहाई मिल गई, कैदियों को रिहा कर दिया जाए तो कैदी खुश हो जाते हैं, लेकिन ये कैसे कैदी थे जिन्होंने रोना शुरू कर दिया और कहने लगे सैयद सज्जाद अब रिहाई की तमन्ना नहीं, जिस बच्ची को रिहाई की तमन्ना थी वो घुट घुट के मर गई, और उसके बाद कहने लगी सैयद सज्जाद मैं हुसैन का मातम करना चाहती हूँ। एक घर आमादा हुआ, जैनब जाकिरा है, सब जैनब को पुरसा देने आए हैं, अचानक किसी ने कहा कि तवर रुकात आ रहे हैं, एक एक करके सर आना शुरू हुए, एक जवान का सर आया तो लैला ने अपने आप मेरे लाल अली अकबर तेरी मां ने क्या क्या देखा, अब्बास का सर आया तो उम्मे कुलसूम ने अपनी आगोश में ले लिया, हुसैन का सर आया तो ज़ैनब ने अपनी आगोश में ले लिया, मगर किसी ने कहा दो सर रखे हैं इनका कोई रोने वाला नहीं है, तो जवाब दिया नहीं नहीं इनकी मां जिंदा है मगर अपने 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 भाई का मातम कर रही है। उसके बाद एक तश्त लाकर रखा गया, ज़ैनब आगे बढ़ी आवाज दी उम्मे कुलसूम अपनी चादर ले जाओ, लैला